तो फ्रेंड्स आइए, आज मैं आपको ये रेसिपी बनाने जा रही हूँ। इसका नाम है गुजिया। ज़्यादातर महाराष्ट्र में गुजिया नाम से जाना जाता है। और देखिए, ये वाइट फ्लोर है जिसे हम मैदा बोलते हैं। और ये कोकोनट और शुगर डाला है मैंने इसमें। ड्राई कोकोनट है जिसको मैंने रश करके ले लिया है। और इसमें मैंने 1 स्पून शुगर डाल दिया है। 1-2 स्पून आप शुगर डाल दीजिए इसमें। और थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ली हूँ। जब मैं डो को बना लूँगी तो उसके बाद ये स्टफ्स उसमें डाल के थोड़ा सा ऑयल से पैक करूँगी। तो इसके लिए हमें ऑयल चाहिए रहेगा। तो आइए आगे की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं बनाने की। तो फ्रेंड्स, मेरा डो तैयार हो गया है। और अभी मैंने इसे ना ज़्यादा सॉफ्ट करना है ना ज़्यादा थिक। अभी इसकी छोटी छोटी लोई बना लेंगे ताकि हम उसको पाटले में बेल लेंगे। अब मैं इसकी छोटी छोटी लोई बना रही हूँ। एक छोटा सा शेप देना है आपको बॉल के जैसा। सारी लोई बना के आप रख लीजिए एक साइड में इस तरह से। ये देखिए, मेरी लोई तैयार हो गई। अभी इसे हम बेल लेंगे पाटले में। तो थोड़ा सा अपने फिंगर में ऑयल लगा लेंगे और वो हम इस लोई में लगा लेंगे और हल्के हल्के बेल लेंगे। जैसे रोटी बेलते हैं उसी तरह से आपको बेलना है। और इसकी थोड़ी शेप बड़ी करनी है ताकि इसके अंदर जो स्टफ्स हमने रेडी किया है वो डाल सके कोकोनट का। तो इसे आहिस्ते आहिस्ते बेलते जाइए सर्कल होने के लिए। और थोड़ा थोड़ा ऑयल उस पर लगाते रहिए ताकि वो चिपके नहीं आपके पास। और बड़ा करिए। अब इसमें थोड़ा सा ये जो हमने कोकोनट, ड्राई कोकोनट रश किया था और शुगर, उसको इसमें डाल देंगे। इस तरह से पैक कर देंगे। अब इसे पैक करने के लिए ये आप फॉक ले लीजिए अपने हाथ में और इसे ऐसे प्रेस करते जाइए या तो अपनी फिंगर से ऐसे टिप करते जाइए। इससे थोड़ा डिज़ाइन देंगे। ये देखिए, हमारा एक रेडी हो गया है। अभी इसी तरह से हम सारा बेल के ले लेंगे। तो आइए फ्रेंड्स, अभी आगे का प्रोसेस करेंगे स्टार्ट। और ये देखिए, मैंने इस तरह से पूरा बना लिया। अभी इसे फ्राई करेंगे। तो इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ। थोड़ा अच्छे से फ्राई करना है। 1 कटोरी ऑयल मैंने डाला है। अभी 1 कटोरी और डालूंगी। और अभी ये छोटे बाउल से दूसरा डाल रही हूँ ऑयल। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने छोटे बाउल से ऑयल डाल दी हूँ। अभी थोड़ा तेल गर्म होने के लिए वेट करेंगे और गैस का फ्लेम फास्ट रखेंगे। और जब हम फ्राई करेंगे उस दौरान हम स्लो कर लेंगे थोड़ा, और उसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। आगे और पीछे अच्छी तरह से सेक लेना है। ये थोड़ा सा मैं मैदा डाल के देख रही हूँ कि ऑयल गर्म हो गया है कि नहीं। हाँ, हमारा ऑयल गर्म हो गया है। इसे मैं निकाल देती हूँ और हमारे गुजिया को फ्राई करने डालती हूँ। बड़े आराम से और आहिस्ते आहिस्ते आप एक एक 2 करके डालिए फ्राई करने के लिए। और उसे हल्के हल्के पका लीजिए ऑयल में। तो आप देख सकते हैं मैं इसे किस तरह से स्लो करके डाल रही हूँ। अभी ये देखिए, मेरा फ्राई हो रहा है। अभी इसे पकने दीजिए अच्छी तरह से। और गैस का फ्लेम अभी थोड़ा फास्ट ही रखिए। बाद में आप इसे, अगर आपका ऑयल अच्छी तरह से पूरा एकदम गर्म हो गया है तो उसे स्लो कर दीजिएगा। अभी थोड़ा फास्ट ही रखिए और उसे पकने दीजिए। तो इसे आगे पीछे करके आपको अच्छी तरह से पका लेना है और हल्का ब्राउन होने तक वेट करना है। तो देखिए, आप देख सकते हैं मेरा गुजिया बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो रहा है। और अभी ऐसे ही पूरा जितने हमने रेडी किए हैं उसे पूरा फ्राई करके ले लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरा गुजिया बन गया है। और इसे आप अभी एक कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में अच्छे से रख दीजिए। लॉन्ग टाइम तक वो बच्चे खा सकते हैं। अगर आपको मेरी मम्मी की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। And also hit the bell icon. Every single day